अच्छा, तो आपने ये कभी कभी नोटिस किया होगा कि प्रकृति है ना, जो उसने हर चीज बनाई है ना, उसको सिंपल रखा है। उसने देखा है ना आपने, चीजों को बड़ा सिंपल रखा है। पेड़ पौधों से सजाया है, पानियों से सजाया है, बर्फ से सजाया है, पहाड़ों से सजाया है। ठीक है, यानी प्रकृति खुद जिस चीज को हम कहते हैं वो अपने आप में बहुत सिंपल है। ठीक है, तो इससे हमें क्या सीखने को मिलता है? स्वागत है एपिसोड नंबर 18 में। हमें इससे यही सीखने को मिलता है, कभी कभी सिंपलिसिटी भी जरूरी होती है ना, कभी कभी सिंपल रहना भी अच्छी बात होती है, कभी शांत रहना भी अच्छी बात होती है। हर समय चीजों को दिखाना बताना ये जरूरी नहीं है। सिंपल लाइफ भी अच्छी हो सकती है। ठीक है, ये हमें कई बिलियनियर मिलियनियर से भी सीख सकते हैं, हम हर तरीके से सीख सकते हैं, लेकिन हमारा जो पहला प्रायोरिटी होगा सीखने का वो होगा नेचर। हमेशा सिंपल रहना चाहिए, हर समय चीजों को दिखाना बताना जरूरी नहीं होता।